Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hello, my dear students. Welcome back to the mathematics class. Today in this video, I will start the new chapter parameter and area. So before going to start the new chapter, let us revise the topic taught in the previous class. In previous class, you have learned how to find the perimeter and area of a triangle. Is not it? A triangle ka perimeter kya hota hai? The sum of three sides of a triangle is known as the perimeter of the triangle. Let us consider this triangle. It is a triangle whose length of one side, this side is 15 cm, this side is 10 cm. And this side is 20 cm. Okay, suppose you need to find the perimeter of this triangle. Okay, तो हम लोग ये triangle का perimeter कैसे find करते हैं? Triangle का perimeter क्या होता है? Sum of three sides of the triangle. Okay, A, B, C. Okay, the length of AB is 15 cm, the length of AC is 10 cm and the length of BC is 20 cm. So, what will be the perimeter of the triangle ABC? So, perimeter means sum of three sides, that is 15 cm plus 10 cm plus 20 cm. Okay, so if we add all the three sides, so it will get 45 cm. So this is the perimeter of this triangle. Similarly, a triangle ka area kaise find hota hai, wo bhi humne previous class mein sikhe hai. Okay, suppose this is the triangle APQ. Ek triangle APQ hai, dekh lijiye, this is the triangle APQ whose base is QP or PQ and height is AR. तो इसका एरिया क्या है? व्हाट इज द एरिया ऑफ द ट्राइंगल एपीक्यू? एरिया ऑफ ट्राइंगल एपीक्यू इज इक्वल टू हाफ इनटू बेस. बेस मींस क्यूपी इनटू हाइट. हाइट इज ए आर. ओके, ऐसा करके हम लोग ट्राइंगल का एरिया फाइंड कर सकते हैं. बट टुडे आई विल डिस्कस हाउ टू फाइंड द पैरामीटर एंड एरिया ऑफ ए स्क्वायर एंड रेक्टेंगल. ओके, तो पहले हम लोगों को पता करना है व्हाट इज स्क्वायर एंड व्हाट इज रेक्टेंगल. लुक एट दिस फिगर. दिस इज ए क्लोज्ड फिगर बाउंडेड बाय फोर साइड्स. हियर ऑल द फोर साइड्स आर इक्वल एंड ईच एंगल इज 90 डिग्री. इट इज वन काइंड ऑफ क्वाड्रिलेटरल क्योंकि इसमें फोर साइड्स है. सो इट इज ए मेंबर ऑफ द फैमिली ऑफ क्वाड्रिलेटरल. लेकिन इसमें ऑल द फोर साइड्स आर इक्वल एंड ईच एंगल इज 90 डिग्री. ए स्पेशल टाइप ऑफ क्वाड्रिलेटरल और इसी को बोला जाता है स्क्वायर. स्क्वायर में क्या होता है? ऑल द फोर साइड्स आर इक्वल एंड ईच एंगल इज 90 डिग्री. अनदर फिगर यू सी, इट इज ऑल्सो बाउंडेड बाई फोर साइड्स. ईच एंगल इज 90 डिग्री. इसमें जो ईच इंटीरियर एंगल है, ईच इंटीरियर एंगल इज 90 डिग्री एंड ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल इन लेंथ. इसका ऑपोजिट साइड जो है equal in length and this figure is the rectangle. Okay, this is a rectangle. अभी हम लोग क्या करेंगे, ये जो square है इसका perimeter हम कैसे find कर सकते हैं और इसका area कैसे find होता है. Okay, और ये जो rectangle है इसका area and perimeter कैसे find होता है, इसी के ऊपर discuss करूँगा. Okay, now I will discuss how to find the perimeter of a square. Let us consider ABCD. Be a square whose side is of length A. The length of AB is A, BC is A, CD is A, and AD is also A. A unit. It may be in centimeter or millimeter. Okay. So perimeter of any figure is equal to what? Perimeter of any polygon is equal to sum of all sides. So perimeter. Perimeter is equal to sum of all sides. It is a polygon और इसका जितना sides है सबको sum करने से क्या मिलता है? Perimeter मिलता है. तो इसमें AB plus BC plus CD plus DA. The length of AB is A plus the length of BC is A, the length of CD is A
and the length of AD is also A. So A plus A plus A plus A, that is 4A or 4 into side. Hence, the perimeter of a square is equal to 4 into side. Next is perimeter of a rectangle. Rectangle ka kya hota hai? Opposite sides are equal in length. Suppose ABCD be a rectangle, thus side AB is equal to A unit. तो इसका ऑपोजिट में कौन सा साइड है? CD. CD also A unit. मान लीजिए the length of AD is B unit. AD का ऑपोजिट में है BC. BC का लेंथ होगा B unit. क्योंकि ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल इन लेंथ. इफ AB इज A, देन CD विल बी A, एंड इफ AD इज B, देन BC also B. ठीक है. पैरामीटर ऑफ रेक्टेंगल, पैरामीटर क्या होता है? सम ऑफ ऑल साइड्स. दिस इज A प्लस दिस इज B प्लस A प्लस B. ओके, इसमें A प्लस A दैट इज ट्वाइस A प्लस B दैट इज ट्वाइस ऑफ B. टू इज कॉमन टू होल इनटू A प्लस B. और इसको क्या लिख सकते हैं? टू इंटू A मीन्स लेंथ प्लस B मीन्स ब्रेथ. हेंस पैरामीटर ऑफ रेक्टेंगल इज ट्वाइस ऑफ लेंथ प्लस ब्रेथ. एरिया ऑफ ए स्क्वायर, एरिया ऑफ ए स्क्वायर इज इक्वल टू लेंथ इन टू ब्रेथ. बट इन केस ऑफ स्क्वायर लेंथ एंड ब्रेथ आर इक्वल. ओके, स्क्वायर में क्या होता है? लेंथ एंड ब्रेथ आर इक्वल. सो इफ लेंथ इज ए एंड देन ब्रेथ ऑल्सो विल बी ए, दैट इज एरिया ऑफ स्क्वायर इज इक्वल टू साइड इन टू साइड. ठीक है. एंड एरिया ऑफ ए रेक्टेंगल, एरिया ऑफ ए रेक्टेंगल इज इक्वल टू लेंथ इन टू ब्रेथ. दैट इज इफ लेंथ इज ए देन इट विल बी ए एंड ब्रेथ इज बी देन इट विल बी बी. दैट इज ए इन टू बी और लेंथ इन टू ब्रेथ. ठीक है. नाउ लेट अस स्टार्ट द एक्सरसाइज 1.1. द फर्स्ट क्वेश्चन इज द लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ ए रेक्टेंगुलर पीच ऑफ लैंड आर 500 मीटर एंड 300 मीटर रेस्पेक्टिवली. फाइंड इट्स एरिया. एंड नंबर टू इज द कॉस्ट ऑफ द लैंड इफ 1 मीटर स्क्वायर ऑफ द लैंड कॉस्ट रुपीज 10,000. एक रेक्टेंगुलर लैंड है जो लैंड का लेंथ है 500 मीटर एंड ब्रेथ है 300 मीटर. वी नीड टू फाइंड द एरिया ऑफ दिस रेक्टेंगुलर लैंड. ओके, रेक्टेंगुलर लैंड का एरिया हम लोग कैसे फाइंड करते हैं? लेंथ इन टू ब्रेथ. सपोज ए बी सी डी बी द गिवेन रेक्टेंगुलर लैंड वेयर द लेंथ ऑफ ए बी इज 500 मीटर एंड इट्स ब्रेथ ए डी इज इक्वल टू 300 मीटर. वी नीड टू फाइंड द एरिया ऑफ ए बी सी डी. ओके, सो व्हाट इज गिवेन? ए रेक्टेंगुलर लेंथ ए बी सी डी. ओके, वेयर लेंथ इज इक्वल टू 500 मीटर एंड इट्स ब्रेथ इज इक्वल टू 300 मीटर. सो वी नीड टू फाइंड द एरिया ऑफ ए बी सी डी. हेंस एरिया ऑफ ए बी सी डी, एरिया ऑफ ए बी सी डी दैट इज द एरिया ऑफ द रेक्टेंगुलर लेंथ इज इक्वल टू लेंथ इन टू ब्रेथ. द लेंथ इज 500 मीटर एंड द ब्रेथ इज 300 मीटर. अब इसको मल्टीप्लाई करने से 5 3 15 ओके, सो 150,000 स्क्वायर मीटर. सेकेंड पार्ट ऑफ द क्वेश्चन इज वी नीड टू फाइंड द कॉस्ट ऑफ द लैंड एट द रेट ऑफ रुपीज 10,000 पर मीटर स्क्वायर. ओके, सो कॉस्ट ऑफ द लैंड, कॉस्ट ऑफ द लैंड एट द रेट ऑफ रुपीज 10,000 पर मीटर स्क्वायर इज इक्वल टू, दैट इज 1 मीटर स्क्वायर लैंड का कॉस्ट कितना है? रुपीज 10,000. तो अभी हम लोगों को क्या निकलना है? 150,000 मीटर स्क्वायर लैंड का कॉस्ट फाइंड करना है. जस्ट वी नीड टू मल्टीप्लाई
10,000 with 150,000. So rupees 10,000 into 150,000. इसको मल्टीप्लाई करना है रुपीस 15. इसमें कितना जीरोज है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. अभी देखिए, रुपीस 150 crore.